हाय दोस्तों, आइए जानते हैं लैपटॉप में एसएसडी कैसे लगाएं। अभी हम लोग ये WD का एसएसडी लगाएंगे 240 का। ये आप लोगों को उल्टा दिखेगा क्योंकि मैं फ्रंट कैमरा से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। पहले इसको जल्दी से खोल लेता हूँ। ये हम लोगों ने खोल लिया लैपटॉप को। ये हो गया हार्ड डिस्क। इसको हम लोग को निकालना है। पहले इसका जो यहाँ पे बैटरी का कनेक्शन है उसको खोलना पड़ेगा। ये है बैटरी का कनेक्शन। इसको पहले खोल लेना चाहिए, नहीं तो कभी भी शॉर्ट हो सकता है। तो इसको पहले हम लोग निकाल लेंगे। इसको पहले निकाल लिया कनेक्शन को। उसके बाद ये हार्ड डिस्क का जो केबल है उसको भी कनेक्शन खोल लेना। उसके बाद जो हार्ड डिस्क का स्क्रू है उसको हम लोग फटाफट खोल देते हैं। अभी हार्ड डिस्क को निकाल लिया हम लोग। उसके बाद इसमें अभी ये जो हार्ड डिस्क का केसिंग है उसमें SSD लगेगा। लैपटॉप को थोड़ा साइड कर लेते हैं। ये जो SSD है इसको अभी ये केसिंग में लगाना है। इसका स्क्रू हम लोग फटाफट खोल लेते हैं पहले। अभी ये हार्ड डिस्क निकल गया। तो इसके जगह में ही सेम जैसे हार्ड डिस्क लगा हुआ था सेम ऐसे ही हम लोग को SSD फिट करना है। और ये जो कनेक्टर है इसको सावधानी से खोलना, क्योंकि ये अगर टूट गया तो मार्केट में आसानी से नहीं मिलता है इसको। ये हम लोग कनेक्टर को निकाल लिया। ये कनेक्टर SSD में लगाना है। उसके बाद SSD को वो केसिंग में स्क्रू लगा के फिट करना है। आराम से लगा लेना उसमें। ये हम लोग का कनेक्टर फिट हो गया। अभी इसको वापस केसिंग में फिट करना है। अभी हम लोग जल्दी से इसको फिट कर लेते हैं। अभी लैपटॉप को वापस ले लिया। इसमें हम लोग SSD को कनेक्ट करेंगे। पहले जैसे ही खोला था वापस उसी तरफ फिट करना है। उसमें फर्स्ट SSD का जो कनेक्टर है उसको लगाना है और उसका स्क्रू लगा लीजिएगा। लास्ट में बैटरी का कनेक्शन लगाना है। ध्यान से लगा लीजिएगा।
अभी फटाफट स्क्रू लगा लेते हैं। हम लोगों का एसएसडी फिट हो गया। अभी बैटरी का कनेक्शन लगा लीजिए। बैटरी का कनेक्शन लगाने के बाद जैसे ही हम लोग खोला था उसी तरह केसिंग को फिट करना है। ठीक है दोस्तों, इतना भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है लगाने के लिए। बाकी जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा आप लोगों को। अभी फटाफट स्क्रू लगा लेते हैं। ये हम लोगों का फिट करके हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।